हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है A to Z पीसीबी रिपेयरिंग में। आप देख सकते हैं कि ये वोल्टास का आउटडोर पीसीबी है और ये इंडोर है और ये मोटर है। इसका मोटर आउटडोर का यहाँ लगा हुआ है, आप देख सकते हैं एसी मोटर है। और ये सनी साहब हैं, वॉशिंग मशीन वर्लपूल का पत्ता सही कर रहे हैं। और ये है रजा साहब जो बटन चेंज कर रहे हैं राजा में। इस वीडियो में वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हौसला अफजाई करें ताकि नेक्स्ट वीडियो में फिर आएंगे ये लोग। और देख सकते हैं क्या कर रहे हैं ये लोग। वर्लपूल का पीसीबी है पत्थर वाली, इसको चेक कर रहे हैं, ऑन कर रहे हैं जो डेड है और जिसका बटन खराब है वो बटन लगा रहे हैं। और ये इधर इस तीसरे काउंटर में लगा हुआ है वोल्टास का पीसीबी रीड सेंसर वाला, आप देख सकते हैं। और ये चालू हो गया, ये इंडोर की मोटर चल रही है। ऊपर देख सकते हैं आउटडोर का मोटर चल रहा है और कंप्रेसर का प्रेशर दिखा रहा है आपको। ये रहा, ठीक है, थैंक यू। शेयर करें, लाइक करें।